दोस्तों अक्सर लोग तरह तरह की चीजों के पिरामिड्स बनाने की कोशिश करते हैं, जैसे कोई सिक्कों की तो कोई कार्ड्स की। मगर हाल ही में यूके की करी नाम की इस कंपनी ने तो अपने दोबारा इस्तेमाल हुए वॉशिंग मशीन की ही पिरामिड्स बनाकर तैयार कर दी। इसे बनाने के लिए 256 वॉशिंग मशीन की जरूरत पड़ी, जो 44 फीट 7 इंच ऊंचा बना है। इस कंपनी का कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक्स की चीजों को जमीन में दफनाने से माहौल को नुकसान पहुंचता है, इसीलिए इन्होंने रिसाइकल्ड वॉशिंग मशीन को अच्छी जगह जमा करके ये पिरामिड बनाया है और इन्होंने ये बनाकर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी अपना नाम दर्ज कराया है। दोस्तों क्या आपने भी पिरामिड बनाने की कोशिश की है? हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।